खून, ये हिंदू का खून। बता, इसमें मुसलमान का कौन सा, हिंदू का कौन सा? डीजे गोलू। बता, साले बनाने वाले ने इसमें फर्क नहीं किया, तू कौन होता है फर्क करने वाला? डीजे गोलू टोली। धनिया इधर मत मार, समझा क्या? क्यों? इधर छोटा दिमाग होता है, आदमी मर जाता है। छोटा बड़ा क्या, तेरे को तो दिमाग ही नहीं है। डीजे गोलू देख छोटू, आदमी एक बार किसी की मदद का मोहताज बन जाता है ना, जिंदगी भर इसी तरह गिड़गिड़ाता रहता है। तेरी माँ है, खुद बचा ले। मैं तो इतना छोटा हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? क्या कर सकता हूँ मतलब? रास्ते पर बिजली के बल्ब तोड़े गिरे? हाँ तोड़े। तो फिर सोचता क्या है? वहाँ से एक पत्थर उठा और उस चुड़ैल के सर को बिजली का बल्ब समझकर तोड़ दे, हमेशा के लिए झंझट खत्म। मैनपुरी रोड सुकावा। धनिया, तू तो बनिए का भी बाप निकला रे। ये 5 रुपए क्या भीख में दे रहा है? अरे जान बचाइए तेरे लड़के की, पूरे 500 रुपए लूंगा। डीजे गोलू। आप सुन रहे हैं गोलू डीजे रीमेक्स। इनका मोबाइल नंबर 72 59 62 36 43।